अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम करता हूँ अपने चैनल विलेज मूवी में। दोस्तों आज ये देख रहे हैं 260 ट्रैक्टर 2005 मॉडल, इंतहाई ज़्यादा लोड है इस ट्रैक्टर पर। ये दोस्तों आप अभी देखें, ये इंतहाई मुश्किल तरीन रास्ता है और 260 ट्रैक्टर है 2005 मॉडल और काफ़ी बड़ी ट्राली है इसके पीछे। अभी इसकी परफॉर्मेंस आप चेक करें तो ये इस मुश्किल रास्ते से कैसे जाता है। इंतहाई मुश्किल रास्ता है और बहुत ही अच्छा ड्राइवर इसे ड्राइव कर रहा है। देखते हैं कि ये अभी क्या करता है। वीडियो एंड तक देखें। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को करें सब्सक्राइब। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को कर देंगे सब्सक्राइब। थैंक यू। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।